तो ये यहाँ पे हमारे पास में Realme के ब्रांड न्यू प्रो स्मार्टफोन Realme 6 Pro का ये बॉक्स टिपिकल Realme स्टाइलिंग में, जहाँ पे दोस्तों दोनों ही तरफ साइड में ब्रांडिंग है इसी Realme 6 Pro की। यहाँ पे दोस्तों अगर आपसे बात करता हूँ तो बॉक्स के पीछे मेंशन है इसी फोन से जुड़ी हुई कुछ मेन हाइलाइट्स, जहाँ पे सबसे पहले जिक्र है 64 मेगापिक्सल क्वाड कैमरा का, जो कि आता है 20x हाइब्रिड जूम के साथ में। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे इन डिस्प्ले ड्यूअल सेल्फी कैमरा और जो स्क्रीन है वो है 90 हर्ट्ज का। साथ दोस्तों है यहाँ पे 30 वॉट का वूक फ्लैश चार्ज सिस्टम और ये आता है 4300 mAh की बैटरी के साथ में, और लगा है यहाँ पे स्नैपड्रैगन 720G प्रोसेसर। कलर दोस्तों फिलहाल हमारे पास में है इसका लाइटनिंग ब्लू, और ये है हमारे पास में इसी का 8GB रैम 128GB स्टोरेज वेरिएंट। हालांकि प्राइस को कट किया गया है, लेकिन मैं आपको बताऊंगा वीडियो में आगे इस फोन की एग्जैक्ट सही कीमत क्या है। यहाँ पे दोस्तों फिलहाल खैर मैं करता हूँ जल्दी से सील को ब्रेक आप कीजिए, तब तक वीडियो को अभी का अभी लाइक और शेयर। तो जैसे ही हमने हटाया है लिड को साइड में, सबसे पहले हमारे पास दोस्तों रखा है ये एक सेक्शन, स्वागत हो जाता है हमारा Realme फैमिली में, जहां पे अंदर हमारे पास में है कुछ ज्ञान की बातें इसी फोन से जुड़ी हुई, और साथ में है फिर ये केस फोन को प्रोटेक्ट करने के लिए। यहां पे दोस्तों इसके ठीक नीचे रखा है ये हमारे पास में स्मार्टफोन, जो कि आता है लाइटनिंग ब्लू कलर में, देखने में काफी इंटरेस्टिंग लग रहा है। हम बात करेंगे इसके बारे में आगे बढ़ते थोड़ा सा डिटेल में। और अगर हम देखते हैं नीचे, तो यहाँ पे है हमारे पास में ये वूक फ्लैश चार्ज अडेप्टर, जो कि है दोस्तों 30 वॉट्स आउटपुट के साथ में फोन को बड़ी तेजी से रिचार्ज कर देगा। इसके अलावा है यहाँ पे ये येलो एक्सेंट्स के साथ में आने वाली USB-A to USB-C केबल, और फिर है ये सिम ट्रे इजेक्टर टूल। दोस्तों यहाँ पे खैर मैं जल्दी से हटाता हूँ फोन की प्रोटेक्शन को, करते हैं इसको बूट। दोस्तों बात करते हैं फोन के फिजिकल ओवरव्यू के बारे में। तो यहाँ पे हमारे पास में फोन में राइट साइड में है ये पावर लॉक अनलॉक बटन, जो कि आता है इस थोड़े से ग्रूव के अंदर लगा हुआ, और यहाँ पे दोस्तों साथ में फिंगरप्रिंट स्कैनर भी इसी बटन में हमको मिल जाता है। फोन में ऊपर की तरफ है सेकेंडरी माइक्रोफोन, लेफ्ट साइड में है हमारे पास में ये ट्रिपल स्लॉट के साथ में आने वाली सिम ट्रे और बटन्स वॉल्यूम अप एंड डाउन के लिए, और फाइनली फोन में नीचे है बहुत ही अच्छा दिखने वाला हेडफोन जैक। साथ में हमारे पास में है प्राइमरी माइक्रोफोन, USB-C पोर्ट और स्पीकर ग्रिल। दोस्तों अगर आपसे बात करता हूं मैं फोन में पीछे की तरफ, तो यहां पे दोस्तों ये आता है ग्लास बैक डिजाइन के साथ में, जहां पे ये है दोस्तों कॉर्निंग का गोरिल्ला ग्लास 5। और इनफैक्ट यहां पे जो डिजाइन है मतलब बहुत ज्यादा इमर्सिव सा मिलता है, खासकर से इसी लाइटनिंग ब्लू कलर में, मतलब वाकई में किसी लाइटनिंग जैसा हमको इफेक्ट मिल जाता है। जहां पे दोस्तों लगा है यहाँ पे हमारे पास में 64 मेगापिक्सल्स का AI क्वाड कैमरा सेटअप, जहां पे प्राइमरी कैमरा है 64 मेगापिक्सल्स का f1.8 एपर्चर के साथ में, फिर है 8 मेगापिक्सल का एक अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा। साथ में दोस्तों यहाँ पे एक 12 मेगापिक्सल का कैमरा, जो कि आता है 2x ऑप्टिकल जूम के साथ में, लेकिन अगेन यहाँ पे सपोर्ट है 20x तक हाइब्रिड जूम का, और फिर है एक कैमरा 2 मेगापिक्सल का मैक्रो शॉट्स के लिए। यहाँ पे दोस्तों अगर आपसे बात करता हूँ, खैर नीचे की तरफ तो है Realme की ब्रांडिंग और कुछ ऐसा है इस फोन का लुक पीछे की तरफ से। अगर हम देखते हैं सामने, तो यहाँ पे दोस्तों ये आता है एक 6.6 इंचेस के फुल HD प्लस डिस्प्ले के साथ में, और यहाँ पे दोस्तों जो स्क्रीन टू बॉडी रेशियो है वो है 90.6% का, और ये आता है 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में, जिसको आप बड़े आराम से चेंज कर सकते हैं। और यहाँ पे इनफैक्ट दोस्तों ये आता है इसी ड्यूअल पंच होल डिजाइन के साथ में, जहाँ पे हमारे पास में है जो सेल्फी कैमरा वो मेन आता है 16 मेगापिक्सल्स का, जिसके साथ में लगा है एक 8 मेगापिक्सल का कैमरा अल्ट्रा वाइड एंगल वाली सेल्फीज के लिए। फिलहाल यहाँ पे दोस्तों अगर आपसे बात करता हूँ स्क्रीन के अलावा और फोन के अंदर झांकते हुए डिटेल्स को अगर हम पता लगाएंगे, तो जाते हैं सेटिंग्स में। तो यहाँ पे दोस्तों फिलहाल कहने चलता है Realme UI वर्जन 1 पे, जो कि बेस्ड है लेटेस्ट Android 10 पे, और यहाँ पे लगी है ताकत Qualcomm के स्नैपड्रैगन 720G प्रोसेसर की, जो कि 8 नैनोमीटर्स पे बना है। और यहाँ पे दोस्तों है साथ में Adreno 618 GPU। अगर आपसे बात करता हूँ यहाँ पे दोस्तों रैम की, तो हमारे पास में ऑप्शंस अवेलेबल हैं 6GB और 8GB कैपेसिटी में, जो कि है LPDDR4X डुअल चैनल रैम। साथ में जो स्टोरेज है वो होने वाली है 64 या फिर 128GB की, जो कि है UFS 2.1 बेस्ड। बैटरी यहाँ पे है 4300 mAh की, और भैया ये बहुत ही तेजी से रिचार्ज भी हो जाती है। इसके अलावा अगर हमको सभी तरह के ऑप्शंस मिल जाते हैं और काफी इंटरेस्टिंग, जो कि है Realme UI के साथ में आने वाले। यहाँ पे दोस्तों खास बात अगर आपसे बात मैं करूँ कैमरा को लेके, तो मतलब काफी एनहांसमेंट्स किए गए हैं, और हमको यहाँ पे कैमरा ऐप में ढेर सारे बहुत सारे तरह तरह के मोड्स मिल जाते हैं, जिसके चलते आप जो है वो अलग अलग स्टाइल में फोटोज वगैरह क्लिक कर
सकते हैं अगर आपसे बात करता हूँ रियर कैमरा की या फिर सेल्फीज वगैरह की। फिलहाल खैर जो आप देख रहे हैं स्क्रीन पे ये हैं कुछ कैमरा शॉट्स जो कि मैंने इसी फोन को यूज कर, मैंने कुछ जूम वाले शॉट्स भी लिए हैं और इसके अलावा कुछ सेल्फीज हैं, वाइड एंगल में है, नॉर्मल में है, रियर कैमरा, फ्रंट कैमरा, सभी तरह की फोटोज अवेलेबल हैं। जहां पे दोस्तों आप बताइए कि आपका क्या है, क्या इन फोटोज के बारे में नीचे कमेंट करते हुए। हालांकि मुझे तो फर्स्ट लुक में काफी अच्छी मैट्रिक्स की तो जो फिंगरप्रिंट स्कैनर है ना वो मतलब बहुत ज्यादा तेजी से काम कर रहा है। आप बस टैप करते हैं और फोन दोस्तों इंस्टेंटली अनलॉक हो जाता है, तो ये काफी अच्छी बात है। और इनफैक्ट जो फेस अनलॉक वाला सिस्टम है वो भी बड़े आराम से दोस्तों काम करता है फोन को अनलॉक करने के लिए। तो खैर ये है कुछ कहानी इसी Realme 6 Pro स्मार्टफोन की, जहां पे Realme की तरफ से दोस्तों अगर हम बात करते हैं तो काफी कुछ पैक कर दिया है इस फोन में, मतलब एक कंप्लीट पैकेज सा बना दिया है इस फोन को। और यहाँ पे ये आता है दो अलग अलग कलर्स में जो कि हैं लाइटनिंग ऑरेंज और लाइटनिंग ब्लू। जो यहाँ पे बेस वेरिएंट है वो है 6GB रैम 64GB स्टोरेज के साथ, फिर इसकी कीमत है 16,999 रुपए। उसके बाद में इसका 6+128GB वाला वेरिएंट जो कि मिलता है 17,999 रुपए की कीमत पे। और फाइनल दोस्तों है यहाँ पे इसका टॉप एंड वेरिएंट जो कि है 8GB रैम 128GB स्टोरेज के साथ में, जिसकी कीमत है 18,999 रुपए। तो कुछ ऐसी है कहानी इसी Realme के नए प्रो फोन Realme 6 Pro की, जहां पे स्नैपड्रैगन 720G है, 64 मेगापिक्सल्स का क्वाड रियर कैमरा है, ड्यूअल सेल्फी कैमरा है स्टैंडर्ड और वाइड एंगल सेल्फीज के लिए, साथ में है 90 हर्ट्ज का डिस्प्ले और 30 वॉट की चार्जिंग। तो ये दोस्तों अगर कुछ कहानी इसी फोन की। आप बताइए आपके मन की बात क्या है इसी फोन के बारे में नीचे कमेंट करते हुए। साथ में वीडियो को अभी का अभी लाइक और शेयर भी कर दीजिए, बिकॉज मैं प्लान कर रहा हूं आपके लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सरप्राइज बहुत ही जल्दी इस फोन से जुड़ा हुआ। फिलहाल कर इस वीडियो में इतना ही है, मैं आपसे मिलता हूं आगे आने वाले किसी और ऐसे ही क्रेजी कमाल वीडियो में।